क्या आपने सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? हमें तो बचपन से ये बताया गया है कि जब हमें कोई याद करता है तो हिचकी आती है, पर असली कारण कुछ और है। देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम का मसल होता है जो सांस लेने पर ऊपर या नीचे होते रहता है। पर हम जब ज्यादा खाना खा लेते हैं तो हमारा पेट फूल जाता है और इसके फूलने की वजह से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाता है और डायफ्राम को ऊपर नीचे होने में दिक्कत होता है, जिसकी वजह से गले के ऊपर लगी एपिग्लोटिस गलत तरह से खुलने और बंद होने लगता है। इसी कारण हमें हिचकी आती है। ऐसी और फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब फॉर मोर।